الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد ان سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وبارك وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين मेरे भाइयों और दोस्तों बुज़ुर्गों अलकम वरहत लैसे कि हम सब के निल में है अन करीब मुबारक का बाबरकत महीना शुरू होने वाला है और ये वो महीना है जिसको अल्लाह ताला ने अपनी तरफ इसकी नस्बत की है और जब चीज़ की अल्लाह ताला अपनी तरफ नस्बत फरमा देते हैं तो फिर उस महीने के अंदर उस दिन के अंदर उस चीज़ के अंदर एहतराम आ जाता है उस चीज़ के अंदर तकद्दस पैदा हो जाता है कि अल्लाह ताला ने अपनी तरफ उसकी नस्बत फरमाई देखा जाए तो बजाय रमज़ान के अंदर भी यूँ ही सूरज तलु हो रहा होगा जैसे अभी सूरज तलु होता है ऐसे ही सुबह हो रही होती है जैसे रम जैसे क्या अभी हो रही है ऐसे ही शाम हो रही है रात हो रही है जैसे कि अभी हो रही है देखा जाए तो शाबान और रमज़ान में कोई फर्क नजर नहीं आ रहा बज़ाहिर ऐसा नहीं है कि रमज़ान के अंदर सूरज जो है वो कहीं और से तुलू होने लग जाए ऐसा नहीं है कि रमज़ान के अंदर जो है वो दिन लंबे होने लग जाए रातें लंबी होने लग जाए बल्कि एक जैसे ही दिन है बज़ाहिर लेकिन रमज़ान के महीने की नस्बत अल्लाह ताला ने अपनी तरफ की इस महीने के अंदर एहतराम पैदा हो गया बैतुल्ला है ना बैतुल्ल और जो अल्लाह का घर खाना काबा, देखा जाए तो क्या है एक इमारत तो है इंटों की बनी हुई ऊपर पर चादर भी चढ़ाई हुई है बज़ाहिर तो देखा जाए तो ये इमारत है एक और दूसरी इमारतें भी होती हैं लेकिन अल्लाह ताला ने उसकी नस्बत अपनी तरफ करके फरमाया बई ती व तोहिर बई थी बई तुम वो अल्लाह ने अपनी तरफ नस्बत कर दी जब अल्लाह ताला ने अपनी तरफ नस्बत कर दी तो लोगों के दिलों के अंदर ऐसी मोहब्बत उसकी पैदा हुई और ऐसा तकद्दस और एहतराम पैदा हुआ कि लोग जो है वहाँ जाने की तमन्ना करते हैं उसको देखने की तमन्ना करते हैं उसको छूने की तमन्ना करते हैं यानी ऐसा अल्लाह ताला ने उसको क्या है तकद्दस अता कर दिया कि उसकी नस्बत अल्लाह ताला की तरफ़ हो गई ना तो ये जो महीना आ रहा है ना दर हकीकत ये भी बड़ा कीमती महीना है और इस महीने के अंदर अल्लाह की जो रहमत की घटाएं हैं वो बहुत तेज़ी के साथ क्या है चलती हैं अल्लाह ताला की ख़ुसूसी मेहरबानी, करम नवाजी तवज्जो अल्लाह ताला की रहमत की इस महीने के अंदर बहुत ज़्यादा होती है अल्लाह ताला का किस कदर इनाम है सोचने ये सोचिए कि इस महीने के अंदर फ़र्ज का नमाज फ़र्ज नमाज का सवाब सत्तर फ़र्जों के बराबर कर दिया नफिल नमाज का सवाब फ़र्श के बराबर कर दिया किसी और महीने के अंदर ये नहीं है अभी आप फ़र्श पढ़ेंगे तो ऐसा नहीं कि आपको सत्तर फ़र्शों के बराबर सवाब मिलेगा नफिल पढ़ेंगे तो नफिल का सवाब फ़र्श के बराबर मिलेगा लेकिन जैसे ही रमज़ान का चांद नजर आया तो उस वक्त से अल्लाह तला अल्ला इज़्ज़त की करम नवाजिए शुरू हो गई चांद नज़र आते ही क्या भाई ईशा की नमाज पढ़नी है अभी फर्ज पढ़ना है तो उसके अंदर क्या है फर्ज पढोगे तो सत्तर फर्जों के बराबर सवाब मिल रहा ऐसे अल्लाह करम नवाजी इस महीने के अंदर और फरमा रहे कि मुझसे मांगो यानी दुआओं की कबूलियत के लमे लमे कीमती हैं एक एक लम्हे के अंदर इन लम्हात के अंदर दुआएं बहुत कबूल हो रही हैं शहरी का मुबारक वक्त तहज्जुद का वक्त आदमी मांगे दुआएं कबूल होंगी दिन में रोजा रख के रोजेदार आदमी दुआएं मांगे तो उसकी दुआएं कबूल हो रही हैं तारीख के वक्त से पहले अभी रोजा खोलने उस वक्त दुआएं मांगो दुआएं कबूल हो रही है। तरावी के अंदर कुरान शरीफ खत्म करने के बाद आखिरी बीसवीं रकात के बाद तिलावत है कुरान के बाद दुआ मांगोगे दुआएं कबूल हो रही होंगी यानी इसका एक लमा गोये क्या है कीमती है तभी तो फरमाया आप अलैहि वसल्लम ने एक मफूम है उस रिवायत का कि अगर तुम्हें पता चल जाए ना कि रमज़ान क्या है अगर तुम्हें पता चल जाए कि रमज़ान क्या है तो तुम्हारी ये तमन्ना हो कि ये सारा साल ही रहे ये सारा साल ही रहे हम लोग असल में हैं बेपद्रे लोग हम लोग हैं कमज़ोर लोग और हमें इसकी क़दरदानी का अंदाज़ा नहीं है अल्लाह ताला हमें हमारे ऊपर कितना बड़ा एक और इनाम फरमा रहे हैं और हमें एक और मोहलत दे रहे हैं कि अब तो मेरे करीब आ जाओ पूरे ग्यारह महीने हम क्या है कितना गुनाहों के अंदर लगे रहते हैं मुख्तलिफ धंधों के अंदर हम जो ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं और मस्जिद से दूर होते हैं बाजारों के करीब होते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दर से क्या है दूर रहते हैं लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की करम नवाजी है कि एक महीना ऐसा रख दिया फरमाया कि इस महीने को तुम क्या है मेरी मर्ज़ी के मुताबिक गुजारो मेरी रजा के मुताबिक मेरी इताअत और बंदगी करके गुजारो तो इन ताला इसके जो असरात हैं वो बकिया ग्यारह महीनों पर भी पड़ता है ये जो हमारे यहाँ कमी कोताही हो जाती है न, कि हम रमज़ान में तो थोड़ा बहुत जहन बन जाता है रमज़ान में तो थोड़ा बहुत इबादत की तरफ जोक पड़ता है लेकिन जैसे ही रमज़ान गुजरता है तो बकिया ग्यारह महीनों में हमारी ज़िंदगी फिर उसी तरह चलने लग जाती है ना। वजह इसकी ये भी होती है कि हमने रमज़ान के अंदर मेहनत नहीं की रमज़ान के अंदर जैसी हमें मेहनत करनी चाहिए थी ना हमने वैसी नहीं की मेहनत क्योंकि तो अगर हम उसकी उसके अंदर मेहनत कर लेते हैं ना तो उसके असरात पूरे ग्यारह महीने हम महसूस करते फ़र्ज़ कीजिए अगर पूरे रमजान में आपकी एक भी नमाज तकबीर ओला के बगैर नहीं छूटे पूरे रमजान में एक भी रम एक भी नमाज आपकी तकबीर ऊला के बगैर जमात के साथ न छूटे जो उनतीस तीस दिन का एक पूरा वो है मशक है कराई जा रही है तो क्या ऐसा नहीं है कि एक आदमी पूरा महीना जब वो तकबीर ऊला के साथ और जमात के साथ नमाज पढ़े तो क्या उसके अंदर उसके असर नहीं होंगे क्या उसके अंदर कुछ उसकी आदत पैदा नहीं हुई होगी क्या जरूर पैदा होगी भाई हम दुनियावी चीज़ों के अंदर देखते हैं ना एक आदमी एक महीने के लिए कोई काम करता भी है चंद दिन कर लो महीना नहीं पंद्रह बीस दिन भी लग के कोई काम करता है तो वो काम उसकी आदत बन जाती है वो काम उसके अंदर रच बस जाता है वो उस काम को सीख जाता है उसके असरात नज़र आने लगते हैं तो यहाँ इबादत और बंदगी जब पूरा एक महीने करेगा तो क्या उसके असरात बाकी नहीं रहेंगे ज़रूर रहेंगे तो रमज़ान का जो महीना है ना इसको कीमती अगर बना लें और इसको अंदर मेहनत कर लें अपने आप को खपा दें देखिए तखलीक का मकसद क्या बयान किया अल्लाह ताला ने कुरान के अंदर तखलीक का मकसद ये नहीं बताया अल्लाह ताला ने कि भाई रोटी कमाओ रोज़गार कमाओ बाजारों में निकलो तखलीक का मकसद क्या बताया वमा खलोन मैंने जिनों और इंसानों को अपनी इबादत ही के लिए पैदा किया है अपनी बंदगी ही के लिए पैदा किया है ठीक है हलाल रोज़गार हलाल कमाना ये भी इबादत बन जाता है कि आदमी अगर इसमें अच्छी नीयत करे कि भाई मैं इसलिए कमा रहा हूँ इसलिए तजारत कर रहा हूँ ताकि मेरे जिम्मे जो हकूक़ हैं मैं उन उनूक़ को पूरा कर सकूँ मेरे जिम्मे अपनी ज़ात के हकूक हैं अपने बीवी बच्चों के हकूक हैं मैं उनको पूरा कर सकूँ लेकिन ये बरह रास्त इबादत नहीं है बल्कि बिल वास्ता इबादत है ये बिलवास्तः इबादत है बरह रास्त इबात तो क्या है बरह रास्त इबादत तो ये है कि आदमी खुद नमाजें पढ़े तिलावत कुरान करे रोज़ा रखे तरावी अदा करे जिक्र अस्कार करे बराह रास्त बातें हैं वरना तो बातें और भी हैं जो बिलवास्ता बातें हैं जैसे रोटी कमाना अला रोजगार कमाना तिजारत करना ये भी इबादत बन जाता है लेकिन ये बिलवास्ता इबादत है ये बरह रास्त इबादत नहीं है इस महीने के अंदर अपने आप को बरह रास्त इबादत के लिए फारिग करना है देखिए हमारे अकबरी ने आप सबके होगा मदारसी दीनिया के अंदर जो छुट्टियाँ होती हैं ना वो कब होती हैं इन महीनों में होती हैं शाबान और रमज़ान में मदरसे बंद हो जाते हैं बंद होने का मतलब यह कि वहाँ से तलबा चले जाते हैं अपने अपने घरों में जो कुतुब के जो दर्जात के जो मदारस वगैरह हैं वहाँ ये तरतीब होती है कि शाबान और रमज़ान छुट्टी होती है अब कोई जहन में सोचेगा कि यार ये महीना तो ऐसा था कि इसमें इबादत करनी चाहिए थी इसमें तो ज़्यादा से ज़्यादा दीन को सीखना चाहिए था और पूरे ग्यारह महीने तो दस महीने तो क्या है पढ़ा मदरसे के अंदर और अब दो महीने की छुट्टी कर दी जब रमज़ान का मुकदस और मुबारक महीना आ रहा है तो अकाबरी और बुज़ुर्गों ने उन्होंने ये तरतीब तय की है उसकी वजह उन्होंने क्या बयान की उसकी वजह उन्होंने ये बयान की है कि देखें ठीक है मदरसे के अंदर दीन को सीखना दीनी को सीखना तिलावत कुरान के मकातब वगैरह ये सारी चीज़ें ये इबादत है है, लेकिन यह बरहराज इबादत नहीं है ये इबादत है, ये रखो, इबादत करो और इसी तरीके से ज्यादा से दिलावत कुरान करो कि पूरे बकिया दस महीनों के अंदर तो तुमने सीखा ना उलूम को। मुख्तल ूम फनून के अंदर तुमने महारत हासिल की अब इन दो महीनों के अंदर अमल करो आसान लफ्जों में यूं समझना कि इन दो महीनों के अंदर ज्यादा से ज्यादा जो पड़ा है उसको अमल करो तो इस महीने के अंदर जो काम है वो ये है कि आदमी ज्यादा से ज्यादा अल्लाह ताला की बंदगी के अंदर लगे <laughs> कुछ चीजें ऐसी हैं कुछ हिदायत कह लें कि जो जिन पर अमल अगर हम कर लें ना हमारा तो रमजान का महीना कीमती हो सकता है बहुत से लोगों को समझ में नहीं आता कि हम क्या करें यानी कोई शेडोल नहीं होता उनके जहन में कोई एक तरतीब नहीं होती कोई मैनेजमेंट वगैरह कोई नहीं होती तो पहले तो यह है कि जितने गैर जरूरी काम है ना वो अभी से क्या है रोक लें अभी से क्या है जितने करने हैं ना वो कर ले दो तीन दिन रह गए तो जितने निमटाने हैं वो अभी क्या है निमट जाए नहीं निमट रहे तो उसको बाद में करेंगे अपने आप को इबादत के लिए जहनी तौर पर तैयार कर लें पहले जहन भी तो बनाना है ना जहनी तौर पर तैयारी कर लें कि भाई रमज़ान के अंदर जो है वो दीगर काम अगर छोड़ सकते हैं तो छोड़ें नहीं तो नहीं क्या है कम कर देंगे उसको जैसे कहा गया ना हदीस के अंदर उसकी फजीलत बयान की गई है कि आदमी का मुलाजिम अगर ज़्यादा ड्यूटी करता है तो उसकी ड्यूटी के अवत के अंदर कमी कर दी जाए तख़फीफ कर दे तो कल अल्लाह ताला क्यामत वाले दिन भी उस आदमी से क्या है तख़फीफ कर देंगे आठ घंटे की ड्यूटी है आठ के बजाय अगर उसका मालिक उसकी छः घंटे कर दे कि भाई रमज़ान है इसलिए तख़फीफ कर दे। या अपना काम है तो अपना काम के अंदर ये कि आदमी थोड़ा सा उसको कम टाइम दे दे और इबादत के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा लगे इबादत के अंदर पहली चीज़ तो रोज़ा है बुनियादी चीज़ भाई ये ज़रूरी है कि आपने अगर रोजा छोड़ दिया ना बग़ैर किसी उजर के आप साल भर भी रोजा रखेंगे ना तो इस रोजे के बराबर नहीं पहुंच सकता गुना अलग मिलेगा बहुत से लोग बेचारे रोजा रखते ही नहीं मुसलमान हैं गांव देहात गोठों के अंदर देहातों के अंदर रोजा रखते ही नहीं उन्हें पता ही नहीं के पता भी है तो क्या है कोई अहमियत नहीं है उनके जहनों के अंदर कि रोजा रखना भी या नहीं रखना यहाँ तो अलहदुल्ल एक माहौल है यहाँ तो क्या है माशाल्लाह एक बड़ी तादाद रोज़े रखती है लेकिन कुछ लोग अभी भी नहीं रखते तो इसीलिए रोज़ा ये ज़रूरी है ये फ़र्ज है फ़र्ज ये फ़र्ज है कुरान से क्या है इसकी फ़र्जियत साबित है आदि से मुबारक भी हैं लिहाजा तो एक तो बुनियादी चीज़ क्या है रोज़ा रखने का अहमाम इसी तरीके से दूसरी अहम इबादत तरावी की इबादत इसमें बड़ी कोताही होती भाई हर साल देखने में आता है शुरू में तो हमारी मस्जिद है पहले दिन तो पूरी फुल होंगे नीचे से देख के ऊपर तक दूसरा दिन गुजरा तीसरा दिन गुजरा के आहिस्ता आहिस्ता कम होते जा रहा है भाई क्या हो गया कहाँ चले गए नमाजी यहीं पर तो रहते हैं इसी मोहल्ले में रहते हैं ये क्या एक दिन पढ़ ली आपने दो दिन पढ़ ली तीन दिन पढ़ ली उसके बाद समझी की छुट्टी हो गई नहीं भाई पूरा महीना ये की जाने वाली इबादत है क्यामलई और सुन्नत मद है पूरे महीना पढ़ने है भले कुरान खत्म भी हो जाए आपने लेकिन दूसरी जगह जाके फिर पढ़नी होगी और जमात के साथ अदा करना जमात के साथ कोई उजर है बीमारी है वो अलग मसला देखिए एक आदमी बिल्कुल तंदुरुस्त है सही है हमारे यहाँ क्या होता है इफ्तारी के बाद बाजार खुल जाते हैं लोग घूम रहे हैं फिर रहे हैं खा रहे हैं पी रहे हैं और तराबी का टाइम हो रहा है फिक्र नहीं है कि भाई ये कितनी बड़ी इबादत है कि दिन में आपने रोज़ा रखा अपने आप को भूखा प्यासा रखा अब अल्लाह ताला के दरबार में आके थोड़ा सा और मेहनत कर ले मुशक्कत कर ले ऐसी अजीम इबादत है कि चालीस सजदे होते हैं इसके अंदर रोजाना रोजाना चालीस सजदे होते हैं और सजदा अल्लाह ताला की कुर्ब का ऐसा मकाम है कि ऐसा और कोई मकाम ही नहीं है सजदे में आदमी जितना करीब होता है ना अल्लाह ताला के उतना किसी और जगह नहीं होता यानी ऐसा जो है मकाम सजदे में जा रहा है बार बार जा रहा है सुलखान और अल्लाह ततना कुर्फ से मिल रहा है सोचिए चालीस सजदे रोज़ कर रहा है पूरा महीने करेगा तो अल्लाह ताला का कुट कितना उसे नसीब होगा तो भाई तरावी का एहतमाम हो दूसरी चीज़ तीसरी चीज़ आखिरी अशरे के अंदर अभी से जहन बना लें कि भाई एतकाफ़ भी करेंगे अल्लाह ताला ने तौफीक दी तो एतकाफ़ में बैठेंगे और इसी तरीके से अहम बात गुनाहों से अपने आप को भाई बचाइए ऐसा ना हो कि रमज़ान के अंदर भी हम गुनाह कर रहे हैं ज़्यादा तिलावत नहीं हो रही ज्यादा नवाफिल नहीं हो रहे ज्यादा जिक्र असकार नहीं हो रहा लेकिन गुनाह भी ना हो याद रखिए गुनाह भी ना हो अगर हमने गुनाहों से बच के रमजान गुजार लिया ना यकीन मानिए कि आपने गोए के रमज़ान के अपने कीमती बना लिया कि आपने रमज़ान के अंदर मसलन गलत निगाह नहीं डाली रमज़ान के अंदर फसूलियात नहीं देखी फसूलियात नहीं सुनी सियासी तबसरे इन चीज़ों से अपने आप को बचाया गीबत, झूठ रिश्वत हराम खोरी इनसे अपने आप को क्या है बचाया रखा ज्यादा आपने ये बातें नहीं भी की तो भी आपने गोया कि अपना रमजान कीमती बना लिया अपना रमजान कीमती बना लिया अब देखेंगे फसूलियात और लाबोल ये जो मैचिस वैचिस चल रहे सुना है आज आजकल कल चल रहे हैं ना वो सुना है कि रमजान में भी चलेंगे कुछ ये रमजान में भी क्या है खेल होगा यहां इबादत का महीना अल्लाह ताला ने तता किया है कि मेरे करीब आ जाओ और ये रमज़ान के महीने के अंदर भी लाहौल के अंदर लगी हुई कौन और फिर हम कहते हैं कि हमारे हालात दुरुस्त नहीं होते हमारे मसायल हल नहीं होते हैं हमारे ऊपर फला परेशानियां परेशानियाँ देखिए कि अल्लाह ताला की रहमत की घटाएं चल रही हैं इसमें तो अल्लाह ताला को मनाना है कर्ब हासिल करना है तो इस महीने के तो ये तो इबादत का महीना है लाहौल का महीना थोड़ी है कोई है पूरा ग्यारह महीने खेल कूद देखा खेला एक इस महीने के अंदर नहीं देखोगे तो क्या होगा तो इसीलिए इस महीने को क्या है कीमती बनाई है इसी तरह नवाफिल क्या है तमाम भाई नवाफिल जो है ना अवाबिन मकरब की नमाज पढ़ने आए दो सन्नतें हैं ना चार और पढ़ ली छः रकात और प, पढ़ ली खाली चार पढ़ ली दो और उसके साथ पढ़ ली छः हो गई तो खाली चार पढ़ सकते हैं तो चार पढ़ लें इशराक की नमाज चाँच की नमाज और फिर की नमाज शैरी में उठना ही है भाई शेरी में उठना है ना शेरी खानी ही है थोड़ा सा पहले उड़िया है दस मिनट पहले उड़ियाएं जिस वक्त पे उठना है वजू करके दो रकात पढ़ के अल्लाह ताला से मांगे ऐसी कबूलियत का वक्त है ऐसी रहमत का वक्त है कि फिर नहीं मिलेगा कितने हमारे जानने वाले थे आप सब जानते होंगे कितने हमारे अजीज वारिम में पिछले साल थे ना हमारे साथ रमजान में इस साल वो नहीं है इस साल वो नहीं है तो पता नहीं कौन सा रमजान किसकी जिंदगी का आखिरी रमजान हो जाए तो भाई ये अभी से क्या है कीमती बनाने की ज़रूरत है अभी से जहन साजी करने की ज़रूरत है कि दो तीन दिन इसमें सोचना है कि भाई कोई ऐसी इबादत हो जाए ये रमजान ऐसा कीमती बन जाए कि अब तक जितने रमजान गुजरे ना आदमी को खुद लगे कि यार मैंने इस रमजान के अंदर वाकई कुछ तब्दीलियां की हैं मैंने कोई ऐसी इबादत हो जाए मिसाल के तौर पे आपको सूरतें याद नहीं है आपने इस रमज़ान के अंदर सूर मुल्क याद कर ली जबानी सूर यासीन आपने ज़बानी याद कर ली सूर काफ आपने ज़बानी याद कर ली आपने अम्मा पारा इस महीने के अंदर हिस्स कर लिया वो आपने रमज़ान को कीमती बना दिया भाई अब तक आपने पचास साठ साल गुजारे हैं ना लेकिन आपने ये काम नहीं किया लेकिन इस रमज़ान में आपने ये एक अहम काम एक अनोखा काम किया कोई ऐसी इबादत कर लें कोई ऐसा आपने मस्जिद मस्ट की तमीर में रकम दे दी मस्जिद की तामीर का जिम्मा आपने ले लिया आपने किसी यतीन बच्चे की किफालत अपने जिम्मे में ले ली आपने किसी मोहताज की मदद कर ली इस महीने के अंदर तो गोया के आपने अब तक जिंदगी के गुजरे हुए रमजान में इस रमजान के अंदर एक अनोखा नेकीी का अच्छा काम किया जो अब तक नहीं किया जो आपके दीगर रमजान से इस रमजान को मुमताज कर देता तो लिहाजा नवाफिल का तमाम वो जिक्र है इसका चलते फिरते दुकान में बैठे हुए कुछ चीज़ बना रहे हैं खा रहे हैं यानी कि सालन वगैरह बना रहे हैं सब्जी काट रहे हैं थी ये सारी चीज़ें कर रही है घर की खातन को भी तरगीब दे दें कभी काम काज कर रही हो जरूर शरीफ पढ़ती रहो जरूर शरीफ रहो रहोला शेख उदीस माना सक्रिय साहब रही क्या फरमाते फजाइल फ़ायल के अंदर ये घर की खातन का उन्होंने जिक्र किया ना कि इतने कुरान पढ़ लेती थी खुवान की बात हो रही है मर्दों की बात नहीं हो रही के घर की खातिन काम काज भी कर लेती हैं और इतने पता नहीं कितने उन्हें तदा जिक्र किए है कि इतनी कुरान भी पढ़ लेती हैं काम काज के दौरान काम काज भी कर रही हैं और तिलावत कुरान भी साथ साथ हो रही है सुबह अल्लाह और हमारे यहाँ होता है कि इस तरह खवतिन में भाई कुरान नहीं पढ़ सकती कुरान याद नहीं है हिफ्स नहीं है लेकिन कुछ जिक्र असकारी करती रहो तो हचलते फिरते जिक्र का कामाम ये चंद चीज़ें हैं और तब्बीर ओला के साथ नमाज का एहतमाम अजान की आवाज आई दुकान बंद अब कोई नहीं होगा नुकसान होता है बजाय नुकसान लग रहा है होता रहे अल्लाह ताला आपको इसका डबल देगा देखना क्या आपने अल्लाह ताला की इबादत की खातिर नमाज की तब्बीर ओला की खातिर नमाज की अदायगी की खातिर अपने माली नुकसान को क्या है जाहिरन बर्दाश्त किया है लेकिन अल्लाह ताली बरकत देंगे आपको तो तकबीर ऊला के साथ कोई भी नमाज मेरी ना हो के बगैर ना हो तकबीर ऊला के बगैर कोई भी नमाज ना हो कोशिश कर ले चांद नजर आने के बाद से लेकर पूरा रमजान सारी नमाजें तकबीर ऊला के साथ अदायगी की फिक्र तरावी का ये कुछ चीजें कुछ हदायात हैं अगर इन पर अमल कर लिया जाए तो इन शाह हमारा रमजान कीमती हो सकता है दुआ आफर और फिर अल्लाह ताला से इस्तेकामत की दुआ भी मांगे अल्लाह ताला तौफीक देने वाले हैं ना भाई बीमारी आ गई आदमी बिस्तर में पड़ गया के कैसे करेगा नहीं कर सकता तो अल्लाह ताला से तौफीक भी मांगे कि या अल्लाह मेरा इरादा है मैं चाहता हूँ आप तौफीक भी देते रहिए आप तौफीक भी देते रहिए व आखिर उदानदल